વિશ્વ કેન્સર દિવસ નિમિત્તે અંકલેશ્વર ડેવલપમેન્ટ દ્વારા સંચાલિત શ્રીમતી જયબેન મોદી મલ્ટી સ્પેશિયલ હોસ્પિટલ અંતર્ગત જેબી મોદી કેન્સર સેન્ટર અંકલેશ્વર ખાતે કેન્સર વિશે આરોગ્ય જાગૃતિ કાર્યક્રમનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું આ કાર્યક્રમ અંતર્ગત પ્રોજેક્ટ નવજીવન એચ પીવી વેક્સિન ડ્રાઈવ સ્વાઇકલ કેન્સલ તથા વેક્સિન જાગૃતિ વ્યાખ્યાન તેમજ પેમ સ્મિરન ટેસ્ટનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું કાર્યક્રમના મુખ્ય અતિથિ તરીકે કોઈઝોન લાઈફ સાયન્સ લિમિટેડના સી સીબી સી બી ભારદ્વાજ જીપીસીબીના પ્રાદેશિક અધિકારી ડૉક્ટર જિજ્ઞાસા ઓઝા તેરાપન જૈન સમાજ અને મહિલા મંડળના પ્રમુખ જતન નહતા અને કે એલ જે ઓર્ગોનિકના સીઓ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા મુખ્ય અતિથિ સીવી ભારદ્વાજ અને જિજ્ઞાસા ઓઝા દ્વારા સ્વાઇકલ કેન્સર માટે જાગૃતિની અપીલ કરવામાં આવી હતી કાર્યક્રમના મુખ્ય હેતુ સ્ત્રીઓમાં સ્વાઇકલ કેન્સર એચ પીવી વેક્સિન ડ્રાઈવ અંગે જાગૃતિ ફેલાવવા અને કેન્સર સામે લડતા દર્દીઓ માટે વ્યક્તિગત અને પ્રદાન કરવાનો હતો સાથે સાથે કેન્સર માટે પ્રોજેક્ટનું ઉદઘાટન કરવામાં આવ્યું હતું કાર્યક્રમમાં ઉપસ્થિત સીબી ભારદ્વાજ તેરાપન જૈન સમાજના મહિલા મંડળનો આભાર હોસ્પિટલ મેડિકલ સુપ્રિન્ટેન્ડન્ટ ડોક્ટર આત્મી ડેલીવાલા અને કેન્સર સેન્ટર વર્તી ડોક્ટર વરના દહિયા દ્વારા કરવામાં આવ્યો હતો मैं डॉक्टर वंदना भैया हेड ऑफ़ कैंसर सेंटर एट जयाबेन मोदी कैंसर हॉस्पिटल आज चार फरवरी है आज विश्व कैंसर दिवस के रूप में चार फरवरी मनाई जाती है जिसकी थीम है यूनाइटेड बाय यूनिक आज के शुभ दिवस पर हमने दो प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए हैं एक एच वैक्सीनेशन ड्राइव जिसमें हम सभी नौ साल से लेकर पैंतालीस वर्ष की उम्र की महिलाओं और नौ से चौदह साल के बच्चों में लड़कों को भी एच वैक्सीन लगाने की मुहिम शुरू करेंगे इससे सर्वाइकल कैंसर और और भी चार पांच कैंसर्स हैं जो लड़कों में भी होते हैं उनको प्रिवेंट किया जा सकता है दूसरी मुहिम जो आज हम लॉन्च कर रहे हैं वो है प्रोजेक्ट नवजीवन कैंसर के इलाज के बाद पेशेंट्स की जो ज़िंदगी है उसको किस तरीके से हम बेहतर बना सकते हैं ना तो सिर्फ शारीरिक तौर पर बल्कि सामाजिक और मानसिक तौर पर भी उसके लिए ये मुहिम हमने आज लॉन्च की है हम चाहेंगे और हमारी ये उम्मीद है कि सबके सहयोग से ये दोनों प्रोजेक्ट ऊँचाइयों तक पहुँचें और हमारे सारे पेशेंट इसका फ़ायदा उठा सकें इसी आ, उम्मीद के साथ आज का दिवस हम सेलिब्रेट कर रहे हैं मना रहे हैं और आप सबके सहयोग की हमें बहुत बहुत आशा है धन्यवाद तो वर्ल्ड कैंसर दिन है तो अभी तक ये कैंसर सेंटर में कितने पेशेंट आए होंगे और कितनों का इलाज किया होगा? इस कैंसर सेंटर को अप्रैल के महीने में चार वर्ष पूरे हो जाएंगे हम दिवस दिवस में सौ से अधिक नए केसेस यहाँ ट्रीट करते हैं कैंसर ट्रीटमेंट में रेडिएशन मशीन पर हम ऑलरेडी पाँच हज़ार से अधिक पेशेंट्स को ट्रीटमेंट दे चुके हैं इस फैसिलिटी का बहुत लोगों तक फ़ायदा पहुँचा है बट हमें आज भी ये लगता है कि इस फैसिलिटी की सुविधा अभी भी और लोगों तक पहुँचाई जा सकती है जितनी लोगों में जागरूकता आएगी उतना ही ये आ, सुविधा हम लोगों तक पहुँचा पाएंगे सभी को जय जिंदर अखिल भारतीय तेरापंथ महिला मंडल की ओर से ये सर्वाइकल कैंसर जांच शिविर है वो पूरे आज ऑल ओवर इंडिया में हो रहा है और उसी के अभियान में हम आज तेरापंथ महिला मंडल अंकलेश्वर जयाबेन मोदी हॉस्पिटल में ये कार्यक्रम करने जा रहे हैं और सौ से भी अधिक अपने रजिस्ट्रेशन आ चुके हैं और अभी रजिस्ट्रेशन चालू है और टेस्टिंग भी चालू है इसके लिए मैं सभी का धन्यवाद करती हूँ यहाँ के डॉक्टर्स का स्टाफ का और तेरापंथ महिला मंडल अखिल भारतीय तेरा पंथ महिला मंडल के राष्ट्रीय अध्यक्ष जिन्होंने इतना बड़ा अभियान चालू किया है ओम हरम ओम